विवेकानंद बारिक समाजसेवी भुवनेश्वर देखो आज मो जन्मदिन पड़ा बोले किसी नहीं आपण मैंने भी जानते भी मो जी मोर सोशल मीडिया हो भाई मैंने जानते आम नीतिदिनिया काम ये सबुठ बड़ कथ है ये स्थानीय अपर्ति सुंदर आज अपर्ति भाई बोले आम जानु से दीर्घ सात वर्ष है करी गोशालाटे कर चली आस सब बड़ कथा खाली गोशाला बुलिकी आप देखो प्यान लगी गाई मैंने जो अच्छा कि जो आसुँच भल कर छाड़ आधु आम गोटे बार्ता देखा चाहे जे आम दैनंदिक जीवन में सब कम करुचे कि रास्त भी जाऊे कौटी कुकुरटे धोखा होगा कि गाईटे धोखा होगा आम से रखिए पाटे हो कि जहाँ हो बहुत गोशाला भुवनेश्वर भाई मैंने देखो से कामधंदा छाड़ी भी बहुत भल भल गोशाला करें यदि कंटाक्ट कराया गाई कि हूँ कि कुकुर हूँ मनुष्य जमी भल हो पार से भल हो पारे ताकू बड़ कथा किसी ना मुझ मध्यम मुझे भी कह आज मो जन्मदिन उपलक्षे मु समस्त भाई मानक मो बंधु बांधव समस्त मुझे अभिनंदन जनाऊँ एटा जे जन्म दिन पहला आज मुझे कर जमा नुह आज डेट मो जन्मदिन थी आम गोटे पालन कलु जय जगन्नाथ। हाँ नमस्कार किंग स्टार राजा कोरियोग्राफर आज आम आसलु गौशाला जेहेतु विवेकानंद बारिक जहाँ को विभु भाई बोली समस्ते जानते जड़े समाजसेवी तर गोटे भल गुण अच्छी जहाँकि राति अध हो जिते बड़े जो समय हो मेडिकल केस हो जहाँ केस हो ताकु फोन कर मान सी जाहुंट आज तक जन्मदिन में आम गौशाला आसिकी आमर जो गोमाता मानक आज किसी सेवा कलु जेहेतु निहाती करिया दरकार कारण तर ना पटी फिटू ना कौन अच्छी जोड़ी एक्सीडेंट हूँ जहाँ भी हूँ मुझे कहूँ जेकोसी भाई मैंने अच्छा जदि भी कौटी कौन एक्सीडेंट होम गोटे निहाती भाव में गोटे हेल्पलाइन नाइन नंबर देवु से नंबर में कंटाक्ट करेंगे भाई मैंने जाचे धन्यवाद। अपर्ति सुंदर ग्राम आईगिणिया ए गोशाला तो आम दीर्घ सत वर्ष चल रोच मोर सान भाई विभु जी मोर बहुत छोट बहुत दिन बंधु पिलाटी जन्मदिन में सी आज मत कहले भाई मुझे आज गोशाला को जी से जिन गाई गोर को सब देखेबी तेणुक मुझे डाकि आज तर गोशाला आस जन्मदिन उपलक्षे गोमाता जमी प्रकार जहाँ दवा कथा दे आम बहुत खुशी आमर सेवाटा दीर्घ सात वर्ष है चल रोच जेहेतु आम मनुष्य जन्म नहींचे निजर मानविकता दृष्टिकोण जेकोसी जगार आक्सीडेट हो कौटी देह खराब हो कौटी पड़ी था षंड गाई गोर जो पड़ी था दृष्टि आम सब गोटे उठे आनी सेवा कर भल कर छाड़ आई संस्था आग को चल रही आम युव सभा जो आह्वान कर से आम सहित भी सामिल हूँ यही प्रकार कामरे लिप्त रुहतु आम ये कहूँ।